Yes. So we were talking about the term, the definition of coefficient. First of all, you should know that how to detect the terms of the polynomial. After that, we will see the coefficient, how we detect the coefficient. But firstly, we should know that how to detect the terms of the polynomial. Be very careful about your behavior, I'm telling you. मान लो हमारे पास ये पॉलिनोमियल है. ऑल ऑफ यू डू यू एग्री दैट दिस इज अ पॉलिनोमियल? यस, बिकॉज वेरिएबल इज इन द न्यूमरेटर एंड मोरओवर द पावर्स ऑफ द वेरिएबल दे आर टू होल नंबर, पॉजिटिव होल नंबर. सो इफ वी सी द टर्म्स ऑफ दिस पॉलिनोमियल, यू नो प्लस एंड माइनस साइन इन मैथमेटिक्स इट डिफाइंस द इट डिफरेंशिएट द टर्म. सो इफ वी टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट टर्म, दिस इज 2x स्क्वायर. Second term minus 7x and the third term is 8. These are the terms which you are having, right? So if you want to write the coefficient of the first term, how to write the coefficient? Just leave the variables and whatever is left, that is called coefficient. Whether in exam it is written coefficient or it is written numerical coefficient, one of the same thing. And if we are talking about the coefficient of the second term, this is minus 7 and 8, it is not having any coefficient. Because if a term is constant, we will leave it as it is. We will not write any of its coefficient. हमने इसका कोई coefficient नहीं लिखना. हमने इसको as it is छोड़ देना. If the term is constant. Through this example, we will keep one thing in mind that how to detect the terms of polynomial and how to get the coefficients of the particular terms of the polynomial. Right? चलिए. Let us start with the next classification of the polynomials. On the basis of terms. अगर हम terms के हिसाब से किसी polynomial को classify करें, then there are three types of polynomials, rather four हम करेंगे on the basis of term. First is monomial having one term, for example x. Second is binomial and it is having two terms, that is x plus y. Third is trinomial having three terms, x square plus 2x plus 5, whatever, it should have three terms. This is the classification of the polynomial on the basis of term. Now we will discuss the concept of degree of the polynomial that also we have discussed yesterday, that highest power of the variable which is involved in the polynomial is known as its degree. किसी polynomial में जितने भी variable involved हैं, जो किसी variable की highest power होएगी, उसको हम उस polynomial की क्या बोलेंगे? Degree. That is called degree of the polynomial. जैसे कि यहाँ पे आपके सामने जो example मैंने लिखा है, degree of this polynomial, this is equal to 2. Laksh, sit properly. This is not the sleeping period that every day you sleep like this. In the maths period, you have to be more conscious. So this is degree is the highest power of the variable that is involved. This is a way to define the degree of a polynomial which involved only one variable. But if the polynomial is involving two variables, for example, suppose we are having 2xy plus 3x square y plus x cube y cube. और हमें इसकी डिग्री डिफाइन करनी है. हियर देयर आर टू वेरिएबल्स. एक वेरिएबल में तो हमने देख लिया, एक मिनट, एक वेरिएबल में तो हमने देख लिया कि जो हाईएस्ट पावर है वो डिग्री है. पर जब हम दो वेरिएबल की बात करते हैं तब डिग्री डिफाइन करने का क्या मतलब? देन आई एम डेमोंस्ट्रेटिंग समथिंग, लुक एट द बोर्ड इंस्टेड ऑफ लुकिंग हियर एंड देयर. एंड प्लीज कीप योर वॉच इन योर बैग. वॉच इज नॉट फॉर यू दैट यू आर पुटिंग इट इन फ्रंट ऑफ यू एंड लुकिंग एट द इवन द सिंगल सेकंड दैट द पीरियड शुड पास ऑन. कीप इट इन योर बैग. And the bracelet that you are wearing, it's not allowed to wear in the school. Watch apni bag mein rakho. Huh? So agar hum do variables ki baat kare aur wahan se hum degree define karne ki koshish kare, to wahan se degree kaise define hogi? See,
दिस इज एक्स रेस टू पावर वन, कोई पावर नहीं है तो वन है, वाई की कोई पावर नहीं है तो वन है. यू नीड टू एड दिस टू पावर, इट विल बिकम टू. सेकेंड टर्म में इफ वी सी, दिस इज एक्स टू द पावर टू, दिस इज वाई टू द पावर वन, एंड दैट इज थ्री. वाई टू द पावर थ्री, वाई टू द पावर थ्री, सिक्स. After adding the powers of both the variables, whatever will be the highest power come out to be, that is called degree, and that is 6. Three students are there who are not listening to me. Matlab, they are just sitting silently, and not even a single word is in their mind, whatever I am speaking. That I am sure, 100% sure. Ab aap khud apne name judge kar lo ki kaun hai wo teen bachche jo bilkul bhi sun nahi rahe class mein mujhe. तो जहां पे हमारे पास दो वेरिएबल्स हैं, देयर वी हैव टू ऐड द पावर्स ऑफ द वेरिएबल एंड देन द हाईएस्ट नंबर दैट वी आर गेटिंग दैट विल बिकम द डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल. नाउ वी विल डिस्कस टू स्पेशल टाइप ऑफ पॉलिनोमियल्स. वन इज कॉल्ड कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल, एंड अदर इज कॉल्ड zero polynomial. One is called constant polynomial and other is called zero polynomial. Ab agar hum constant ki baat kare, we all know that constant is that thing which never varies, which remains the fixed. Koi bhi number aapke paas math mein ho usko hum constant bolte hain. Like kuch bhi, like I'm writing here 1 2 3 4 5, anything, even root 2 is constant. Root 3 is constant. All these are the constant polynomials. ये सारे कौन सी polynomials हैं? Constant polynomials हैं. Now one thing should be in your mind that even we can define the degree of the constant polynomial. हम constant polynomial की degree को भी define कर सकते हैं. और that is with the help of the concept of exponent and powers. You know, when we are talking about the constant polynomial, when we define degree of the polynomial. Degree of the polynomial, it is always defined if the variable is present in the polynomial. Bina variable ke hum kisi polynomial ki degree ko define nahi kar sakte. So agar main aapko ye bolu ki mere paas ek polynomial hai, constant polynomial hai, root 2 or you can say 3, iski degree define karo. First of all, with the help of exponent and powers, you can introduce variable here. Like I can write it to be root 2 x to the power 0, because x raised to power 0 is 1, so multiply by 1 will hardly make any difference. Whatever you are eating, throw it in the dustbin. Last point, kha rahe ho na aap kuch? Achha, okay, aise aise bhi mat karo. Pata hai aapko bina matlab ke aise aise kaun karta hai? Yes, na bano wo cheez, insano insaan hi raho. 3, ab 3 ko bhi, 3 ki bhi degree define karne ke liye हमें वेरिएबल यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा. तो वी विल राइट हियर 3 इनटू एक्स टू द पावर 0. वेरिएबल हमने इंट्रोड्यूस कर दिया. अब हम डिग्री डिफाइन करना चाहते हैं. कल मैंने आपको बताया था कि आपको कोई प्रॉब्लम है. कंटिन्यूअसली यू आर टॉकिंग विद दैट गर्ल एंड दिस बॉय. है, डू यू हैव एनी प्रॉब्लम? नहीं, अगर ज्यादा बोलना है ना बाहर चले जाओ. अगर हम यहाँ से डिग्री डिफाइन करने की कोशिश करें तो यस्टरडे वी हैव डिस्कस वन कॉन्सेप्ट that to define the degree of a polynomial, from wherever we are defining the degree, the coefficient of that variable should be non-zero. अब इसमें एक ही term है. मैं अगर x से यहाँ पे इस polynomial की degree define करूँ तो naturally answer zero आएगा degree का. यहाँ से भी zero आएगा क्योंकि ये उस condition को satisfied कर रही है कि जिस term से degree define होएगी उसका coefficient हमेशा क्या होना चाहिए? Non-zero. So if you are asked, if it is been asked that what is the degree of the constant polynomial, your answer will be zero. Degree of the constant polynomial is zero. Ab hum baat karte hain zero polynomial ki. Now one thing is very important and is to be considered here, that when I am taking constant polynomial and a zero polynomial, why I am differentiating zero polynomial from the constant polynomial? On the other hand, we know that zero is also a constant. Why I'm not putting zero in the category of the constant polynomial? Zero को मैं constant polynomials में क्यों नहीं लेके आ रही? Zero का special name zero polynomial क्यों रखा गया? Why we are not calling it zero polynomial, constant polynomial? Why it is known as zero polynomial? Let us explain the reason. Suppose मुझे zero polynomial की degree define करनी है. तो बच्चे कहते हैं जैसे हमने constant polynomial की degree define की, in the same way, let's sit properly. In the same way, we can define the degree of the zero polynomial.
So what the students do? What you people are doing last bench? Continuously you're writing something. You're completing notebooks. Nay, completing the notebooks. अच्छा ठीक है चलिए सो अगर मैं जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री को डिफाइन करने की कोशिश करूं ऐसे जीरो इंटू एक्स टू पावर जीरो के साथ मैंने यहाँ पे लिख दिया जीरो इंटू एक्स टू पावर जीरो तब तो इस जीरो पॉलिनोमियल की आप भी अंशीय टाइम देख रहे हो कभी अपनी घड़ी कभी बाहर वाली घड़ी है ना जीरो को अगर हम जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री डिफाइन करना चाहें नहीं पढ़ने का मन कर रहा बाहर चले जाओ बिकॉज इफ यू आर सिटिंग हियर Don't give me this kind of gesture that we are just passing the time. Zero into x raised to power zero. अगर हम यहाँ से degree define करें तो इसके accordingly zero polynomial की degree zero आती है. But it contradicts the fact, the definition that we have discussed yesterday, that the term from which the degree of the polynomial is defined, its coefficient should be non-zero. That coefficient is zero here. That's why. We put zero polynomial as a separate category and we write that degree of the zero polynomial is not defined. Give the example of the polynomial whose degree is not defined. Zero polynomial. Zero polynomial is such a polynomial whose degree is not defined. अगर हम zero polynomial की degree find करना चाहें तो ऐसे कर सकते थे जैसे constant की उसके अकॉर्डिंगली इसकी वो डिग्री जीरो आती है बट हमने एक डेफिनेशन करी थी पॉलिनोमियल की जिसमें हमने लिखा सीखा था कि जहां से डिग्री डिफाइन होगी वो कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए जीरो पर ये जीरो आ रहा है कोफिशिएंट इस तरह इसलिए इस वे से जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री डिफाइन नहीं की जा सकती सो व्हाट इज द डिग्री ऑफ जीरो पॉलिनोमियल नॉट डिफाइन ये था हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जिसमें कि हमने जीरो पॉलिनोमियल और कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल को सेपरेटली डिफाइन किया अच्छा नाउ लेट अस क्लासिफाई द पॉलिनोमियल ऑन द बेसिस ऑफ द डिग्री वी हैव क्लासिफाइड द पॉलिनोमियल्स ऑन द बेसिस ऑफ द टर्म्स लेट अस क्लासिफाई द पॉलिनोमियल ऑन द बेसिस ऑफ इट्स डिग्री सपोज वी आर हैविंग अ पॉलिनोमियल हुज डिग्री इज 1 फॉर एग्जांपल x प्लस 5 दिस इज कॉल्ड लीनियर पॉलिनोमियल Suppose we are having a polynomial whose degree is 2. This is called quadratic. Iska name, special name is quadratic. Polynomial whose degree is 3. That is called cubic. Linear, quadratic and cubic. These are the types of the polynomials on the basis of its degree. डिग्री पे बेस्ड हमारी पॉलिनोमियल की ये वाली टाइप है नाउ व्हाटएवर कॉन्सेप्ट्स वी हैव डन व्हाटएवर डेफिनेशंस वी हैव डन हर्षित रेड्डी यू स्टैंड अप हर्षित शर्मा सॉरी गिव मी एग्जांपल ऑफ वन बाइनोमियल गिव एग्जांपल ऑफ वन बाइनोमियल व्हाट इज बाइनोमियल जिसका क्या एक होता है एक टर्म होता है वो बाइनोमियल है आपसे किसी ने बात करी है एंड व्हाट इज ट्राइनोमियल हैंड्स डाउन ईशानी नेम लिखो जिसकी तीन टर्म्स होती है अच्छा एग्जांपल देना बाइनोमियल का एक मिनट एक्स प्लस 3 दिस इज बाइनोमियल अच्छा Give example of a quadratic polynomial. What is quadratic polynomial? लिखना ही शानी नाम इसका नाम लिखो क्योंकि मैं को सब सब पता चल चुका है कि कौन यहाँ पे सुन होके बैठा हुआ है कि बस इनको दिखा दो कि हम चुप करके सुन रहे हैं बच्चे यू आर नॉट गिविंग मी द रिस्पॉन्स व्हेन आई एम आस्किंग यू द आंसर्स इट मीन्स यू आर नॉट लिसनिंग टू मी जस्ट सिटिंग इन द क्लास साइलेंटली विल नॉट सॉल्व द पर्पस जब तक आप रिस्पॉन्स नहीं देते क्वेश्चन का इट मीन्स यू आर नॉट लिसनिंग टू मी लिखो ईशानी इसका नेम दो डेली घर पे रिपोर्ट जानी है पेरेंट्स को कि क्या आप क्लास में कर रहे हो बैठ जाइए हाँ जी लास्ट बेंच स्टैंड अप गिव एग्जांपल ऑफ ए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं पता सीधा ही सोचा भी नहीं दिमाग पे जोर क्यों डाले है ना गिव एग्जांपल ऑफ अ चुप ट्राइनोमियल एक्स प्लस 3 इज अ ट्राइनोमियल शाबाश
I'm waiting. I can wait for 100 seconds. You give me the answer. Three X Y Z. Shabash. लिखो नेम लिखो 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 निशानी नेम लिखना मैं कुछ क्वेश्चन पूछूंगी इसके आंसर दोगे आप स्टैंड अप व्हाट इज द डिग्री ऑफ जीरो पॉलिनोमियल चुप रहना जरा प्लीज व्हाट इज द डिग्री ऑफ कांस्टेंट पॉलिनोमियल किस जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री अच्छा कोई इधर उधर से बोलना मत बिकॉज ओनली दीज थिंग्स विल टेल मी दैट हाउ मच द चिल्ड्रन आर लिसनिंग एंड टू होम पेरेंट्स आई शुड कॉल हाँ जी व्हाट इज द डिग्री ऑफ नॉन जीरो कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल गिव एग्जाम्पल ऑफ ए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल x cube this is the example of quadratic polynomial just before 3 to 4 minutes we have discussed and now he is telling me the example of quadratic polynomial so nicely how nice are you na how nicely you are listening to me write his name be seated but arpita give example of a quadratic polynomial board pe likha hua x square plus 5x hai na very good x square plus 6x कह देते हैं फिर डिफरेंट हो गया अच्छा व्हाट इज द डिग्री ऑफ कांस्टेंट पॉलिनोमियल कांस्टेंट पॉलिनोमियल की डिग्री x शाबाश बहुत ही अच्छा लगा अच्छा व्हाट इज प्लीज व्हाट इज द डिग्री ऑफ जीरो पॉलिनोमियल नॉट डिफाइंड व्हाट गिव मी एग्जांपल ऑफ ए मोनोमियल नई नई टाइप की नई टाइप की पॉलिनोमियल्स आई है मार्केट में लिखना इसका भी नेम मैं गारंटी लेती हूँ यहाँ पे 10 बच्चे ऐसे हैं अभी मैं अभी करवाए हुए चीजों का ओरल टेस्ट लू ना यू पीपल विल नॉट बी एबल टू लेट मी नो द आंसर बिकॉज यू पीपल आर जस्ट सिटिंग इन द क्लास टू बी पुलिंग मी दैट वी आर लिसनिंग टू यू वी आर सिटिंग साइलेंटली बच्चे आई एम टेलिंग यू दिस विल नॉट सॉल्व द पर्पस दिस टाइम द पेपर इज सब्जेक्टिव नॉट 1 2 3 4 ठीक है इट विल बी Full 20 marks are to be scored if you want to get passed from the subjective paper. And you know, you are sitting in 9th standard and teachers have all right to guma fira the paper. Ek minute mein bata dun. Paper kisi tarah se bhi mold hoke aa sakta hai. Koi question, aap kahoge bukka ka to koi question hi nahi tha. Aise kahoge? तो ये याद रखना कि फेल होने के चांसेस बढ़ चुके हैं और हमारी मेहनत करने के जो हमारे फंडे हैं वो कम हो चुके हैं बैठ जाइए केशव यू स्टैंड अप डिफाइन पॉलिनोमियल गिव एग्जांपल ऑफ ए पॉलिनोमियल इधर गिव एग्जांपल ऑफ ए पॉलिनोमियल ठीक है बिल्कुल ठीक है गिव एग्जांपल ऑफ ए ट्राइनोमियल एक मिनट केशव यू नो आर फ्लैग इज ऑफ ट्राई कलर क्यों बोलते हैं उसको ट्राई कलर क्योंकि इसमें तीन कलर होते हैं तो ट्राइनोमियल ने क्या बिगाड़ा है उसमें भी तीन टर्म्स होती हैं यू नो बाइसाइकिल को बाइसाइकिल क्यों बोलते हैं क्योंकि इसमें दो पहिए होते हैं तो बाइनोमियल को बाइनोमियल क्यों बोलते हैं दो टर्म्स होती हैं थोड़ा सा ना क्लास में कॉन्सेंट्रेट करना शुरू कर दो थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा क्योंकि 9th से 10th में होना और फिर 10th को पार करना ऐसे बच्चों के लिए मुश्किल हो जाएगा यस लिसन नेक्स्ट व्हाट इज द डिग्री ऑफ जीरो पॉलिनोमियल जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री पीछे वालों ने गलत बोला हम भी गलत बोलेंगे हमारा अपना तो दिमाग है ही नहीं क्या पीछे से आवाज आई जीरो जीरो आगे से आवाज आई नॉट डिफाइन हमारे कोई विचार नहीं है बाकी दीन दुनिया जहान की मैं कहती हूँ मैं पढ़ाती हूँ ना सारा विचार विटांदरा हो जाता मेरी क्लास हर चीज बारे बाकी चीजों के बारे में जितने जो बोल दिया आई विल पेस्ट मैं एक चीज बता दू 9th स्टैंडर्ड
चाहे यहाँ पे मैं लक्ष्य का एग्जाम्पल लू, चाहे मैं हर्षित शर्मा का, चाहे केशव का, चाहे ख्वाहिश का, यू ऑल पीपल आर वेरी ब्रेनी। और अगर आप लोग अपना ब्रेन, अपनी एनर्जी, अपनी स्ट्रेटेजी सारी स्टडीज में डाल दो तो आई एम श्योर कि 9th C में कोई फेल, कोई आपसे, मैंने बोला भी इसमें बोलने के लिए, एंड नथिंग टू लाफ अबाउट, हंसने के लिए किसी को नहीं बोला मैंने। आपकी क्लास में से एक बच्चा फेल होने वाला नहीं है, यू पीपल आर सो ब्रेनी, बट आप लोगों ने अपने ब्रेन को शरारतों में, इधर उधर की बातों में लगाया हुआ है, सो यू सी द रिजल्ट, यू आर सिटिंग, everybody is silent, nobody is speaking in the class today, still we are not able to give the answer. See, that means our minds, we are physically here but mentally we are not here, and we don't want to be here. Hum yahan pe mentally present hona bhi nahi chahte, kyun? Kahi ma'am ki suni hui do baatein dimag mein baith jayengi to ek number aa jayega, chodo kya lena ek number, sunna shuru karo bete, class mein baat nahi banni aise. मैंने बोला था ना यहाँ पे तीन बच्चे ऐसे हैं जो बिल्कुल नहीं सुन रहे, तीन से ज्यादा प्रूव हो गए जो कि बिल्कुल भी सुनने का नाम, जिनको सुनने से कोई मतलब ही नहीं है, तीन से चार बच्चे ऐसे हो गए यहाँ पे, 3 to 4 स्टूडेंट्स आर हियर हु आर नॉट लिस्निंग टू मी, यू स्टैंड अप दिस बॉय, व्हाट टाइप ऑफ पॉलिनोमियल इज रूट टू, no need to laugh, I'm telling you, what type of polynomial is root 2 constant, what will be its degree, zero, is zero is the degree of any another polynomial, zero is degree of root 2, I agree, is any other polynomial is here whose degree is zero, कोई और पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री जीरो है? yes, आपसे पूछा किसने? नहीं तो फिर यस मैम क्यों बोला आपने बीच में? नहीं, एक मिनट, इसको बहस करने की ज्यादा शौक है ना, इसके साथ कर ही ले बहस, आपने यस मैम बोला, मैंने पूछा, मैंने आपसे पूछा, तो आपको कहना चाहिए था मैम मैंने कौन सा बताया, दिस काइंड ऑफ बिहेवियर, प्लीज आप क्लास से बाहर ही रहो, अभी सिर्फ एक स्टेप पे आपकी कंप्लेंट हुई है, दूसरे स्टेप पे होगी ना तो फिर देखो पता चल जाएगा आउट ऑफ बिहेव, कौन सा कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल, ऑल पॉलिनोमियल्स आर कॉन्स्टेंट, अच्छा ऑल पॉलिनोमियल्स आर कॉन्स्टेंट, नो, गिव एग्जांपल ऑफ एन अलजेब्रिक एक्सप्रेशन विच इज नॉट ए पॉलिनोमियल, ऐसा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन बताइए जो पॉलिनोमियल नहीं है, कल के लेक्चर का क्वेश्चन है, कल के लेक्चर में तो आप बिल्कुल यहां खड़े होकर सुन रहे थे ना, यस, give example of, please when I'm asking questions from others you are supposed to involve yourself in questions not in talking, yes, give example of an algebraic expression which is not a polynomial, two over x raised to power 6, kitna complicated bana diya cheezon ko, matlab ki x niche jab hoga और ऊपर ले जाके नेगेटिव हो जाएगा तब वो क्या बन जाएगी, नॉन पॉलिनोमियल, दैट विल नॉट रिमेन द पॉलिनोमियल, बैठ जाइए, आइए जरा एक्सरसाइज 2.1 में, कीर्तिमा यू स्टैंड अप, लुक एट योर बुक, नो टॉकिंग, एक्स 3 लगाना, बाकी जो मर्जी लगा दो, बताई तो थी कल, a not x raised to power n plus a 1 x raised to power n minus 1 so on, a n x raised to power 0 is polynomial of degree n where x is a power of x is a whole number and variable will be in the numerator, a not not equal to 0, yes, quiet all of you, Kirtima you keep on standing and let me know, haan ji, मेरी क्लास में 9C कोई वॉच नहीं डालेगा, बिकॉज आई कैन सी 2-3 स्टूडेंट्स राइट नाउ हु आर लुकिंग एट देयर वॉचेस, बेटर टू कीप योर वॉचेस इन योर बैग इन माय पीरियड, ठीक है, सभी मेरी क्लास में अपनी वॉच जो है वो जिस जो चीज हमें पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट करती है उसे दूर हो जाए, हम थोड़े दिन के लिए मैं पास हूं, ठीक है, चलिए 2.1 फर्स्ट क्वेश्चन,
first part. Which of the following are the polynomials in one variable? Stay and which are not? State your answer. Which are not for them? 4x square minus 3x plus 7. Is it a polynomial in one variable? जिससे पूछ रही हूँ वो बता रही है. आपसे नहीं. हाँ जी बोलो. 4x square minus 3x plus 7 according to Kirtima, it is a polynomial. Kirtima, can you explain why? कल हमने पॉलिनोमियल की डेफिनेशन करी थी, उसके अकॉर्डिंग भी ये पॉलिनोमियल बन रही है. क्यों बताइए फटाफट. x की पावर होल नंबर है, बिल्कुल ठीक. एंड मोर ओवर x इज इन द न्यूमिरेटर. x न्यूमिरेटर में है, पावर भी होल नंबर है, तो इसका मतलब 4x square minus x plus 7, this is a polynomial. And moreover, it is a polynomial in one variable. Because throughout the polynomial, we are having only x there. बैठ जाइए. Next girl. Let me know that y square plus root 2 is a polynomial or not. Yes, it is a polynomial. अच्छा, last bench. Five stand up. Y square plus root 2 is a polynomial? y square plus root 2 polynomial है या नहीं है? क्यों? रीजन बता दो. y square plus root 2 is a polynomial, reason being it has, जिसकी डिग्री 2 होगी वो polynomial होगा, because its degree is a whole number. अच्छा, ये रूट टू यहाँ बैठा, ये कोई प्रॉब्लम तो नहीं क्रिएट कर रहा, क्योंकि टर्म जैसी मर्जी हो हमें उससे कोई मतलब नहीं है. हमें मतलब किसके साथ है? पावर से. हमारा मतलब पावर से है, डिग्री से है. बैठ जाइए, बैठ जाओ बेटे आप भी. नेक्स्ट गर्ल. थ्री रूट टू टी प्लस टी रूट टू. थ्री रूट टी थ्री रूट टी प्लस टी रूट टू इज इट ए पॉलिनोमियल? रीजन क्या है एक्सपोनेंट वेरिएबल का? बेटे आई जस्ट वॉन्ट, आई एम जस्ट सर्चिंग आउट द थिंग्स दैट आई हैव टू एक्सप्लेन टू पेरेंट्स एंड आई एम फाइंडिंग डे बाय डे. यू आर लुकिंग एट दैट कि क्या हो रहा है. यू मतलब but involved yourself. आप वहां देख तो रहे हो ना उसकी तरफ कि वो क्या कर रहा है. अच्छा, आप उसको मत समझाओ, आप अपने आप समझे रहो, आप सुनते रहो. Here t's power is 1 by 2 which is not a whole number, that's why it is not a polynomial. यहाँ पे रूट का मतलब हमने 8 में स्क्वेयर रूट का कॉन्सेप्ट किया था, एंड वी नो दैट मीनिंग ऑफ स्क्वेयर रूट मींस 1/2 पावर. हमारे पास पावर एक पॉजिटिव होल नंबर होना चाहिए, जबकि यहाँ पे पावर जो है फ्रैक्शन 1/2, तो इसका मतलब हाँ इट्स नॉट ए पॉलिनोमियल. चलिए नेक्स्ट. y प्लस 2 बाय y नॉट ए पॉलिनोमियल. रितिका वाई सो यहाँ पे तो होल नंबर ही है, वन होली, यहाँ पे भी वन है, होल नंबर तो है सही जगह. एक मिनट, वेरिएबल नीचे आ नहीं सकता, जब ऊपर जाएगा तो डिग्री जो वन है वो माइनस वन बन जाएगी, सो इट विल नो लॉन्गर बी अ पॉलिनोमियल. बैठ जाओ. यस, फ्रैक्शन में भी ये वाला, यहाँ पे जो t की पावर है हमारे पास, प्लीज क्वाइट, t की पावर हमारे पास 1/2 है, रूट का मतलब 1/2, जबकि वेरिएबल की पावर हमने सीखा था कि सिर्फ होल नंबर होनी चाहिए. जहां पे फ्रैक्शन आ गई, नेगेटिव आ गया, वो पॉलिनोमियल बनेगा. ये वाला, यहाँ पे वैसे तो देखने में यहाँ पे पावर 1 लग रही है, यहाँ पे 1 लग रही है, बट हमने क्या सोचा, क्या डिटेक्ट किया था कि वेरिएबल जो है वो ऊपर होना चाहिए. तो जब मैं इस y रेस्ट टू पावर 1 को ऊपर लेके जाऊंगी, ये बन जाएगा y रेस्ट टू पावर -1. So, ये भी पॉलिनोमियल नहीं है.
सेकेंड क्वेश्चन यू विल डू योर सेल्फ ऑल पार्ट ऑन योर रिविजन कॉपी. जो रह गया वो रिविजन कॉपी भी अपने आप करोगे. रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन यू विल डू एज होमवर्क ऑन योर रिविजन. अभी मैंने कुछ बोला ना केशव दैट यू आर क्रिएटिंग इनडिसिप्लिन. यू विल से मैम नो. यस सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ दीज क्वेश्चन यू विल डू ऑन योर रिविजन नोटबुक्स. इज इट ओके? अपनी रिविजन कॉपी पे. मैंने रिविजन कॉपी चेक करनी रोज लेके आनी. अच्छा लिसन एक मिनट. मैं इट्स वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट फ्रॉम टुमारो नोबडी विल वेयर वॉच इन माय पीरियड. अपनी वॉचेस अपने बैग में रखो. याद रखना इस चीज को. फ्रॉम मंडे ट्यूसडे वेंसडे वो तेरे को बता दूंगी मैं. ठीक है ना? अच्छे से चलिए. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट. दिस इज द बेसिक्स दैट वी डिड रिगार्डिंग पॉलिनोमियल्स. ये सारे बेसिक्स हमने पॉलिनोमियल के रिगार्डिंग कर लिए. नाउ वी विल स्टार्ट विद द कॉन्सेप्ट ऑफ जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. लेट अस डिफाइन जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. इसमें क्यों प्लस करना पड़ेगा? टर्म्स अलग हैं. क्यों प्लस करें? हाँ वहां पर आप लोगों को इधर से अभी तक पता नहीं चला हाउ टू सिट इन द क्लास. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. एक मिनट. नहीं कोई बात नहीं करने दो. मैं तो कहती हूँ करो जितनी शरारतें करनी करो. यू आर एडिंग पॉइंट्स टू मी सो दैट आई कैन डिस्कस इट विद योर पेरेंट्स. गिविंग मी द पॉइंट्स. वेरी गुड. यस जीरो ऑफ पॉलिनोमियल. एक मिनट. जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल वी आर गोइंग टू डिफाइन. Sit properly, both of you. देखिए जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल हमने जब पिछली क्लासेस में लीनियर इक्वेशन चैप्टर सॉल्व किया था. आपकी भी हंसी धैर्य बंद नहीं हो रही. कॉन्टिन्यूसली यू आर लाफिंग. जब हमने 8th स्टैंडर्ड में लीनियर इक्वेशन चैप्टर किया था वी लर्न दैट हाउ टू सॉल्व एन इक्वेशन. हम एक इक्वेशन को हमने सॉल्व करना सीखा था. फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम टेकिंग वेरी सिंपल इक्वेशन x प्लस 2 इक्वल टू 0 वी आर गेटिंग द आंसर टू बी माइनस 2. आफ्टर सॉल्विंग द इक्वेशन वट एवर आंसर वी आर गेटिंग दैट इज कॉल्ड सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन. उसको हम इक्वेशन का क्या बोलते थे? सॉल्यूशन. अब अगर हम पॉलिनोमियल्स की बात करते हैं ये इक्वेशन अगर किसी चीज के इक्वल नहीं है तो वो पॉलिनोमियल है. इक्वेशन में लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड बोथ होते हैं एंड पॉलिनोमियल इज अ सिंपल expression. So this is polynomial. Now what is the zero of the polynomial? Let us define. First of all, please quiet. First of all, let us name this polynomial. As it is in the variable x, so let us name this polynomial to px. ठीक है? पहले सबसे पहले हमने इस polynomial की naming करनी. क्योंकि x variable में इसका नाम px will continue on the next working day.